मोहब्बतों और अमन के शहर दरिया खान के तारुफ की दूसरी वीडियो में इस वक्त मैं मिजाइल चौक पर मौजूद हूँ यहाँ पर डेरसूल खान से आने वाला रोड डाखाना की तरफ से आने वाले रोड से मिलता है तो भक्कर से आने वाली कदीम सड़क भी मिजाइल चौक पर ही आनकर मिलती है सलीम अवान मैं और हम और आप सोशल मीडिया पर जुड़े हुए हैं नाजी मिज़ाइल चौक की बात हो रही है दरिया खान की बात करें दरिया खान बताया जाता है कि एक मैदानी और रेतला इलाका है यहाँ पर मिजाइल चौक के इर्द गिर्द बड़े पीले हुआ करते थे और दरिया खान में बताया जाता है कि सात सात दिनों की और सात सात रंगों की आंधियां चला करती थीं लेकिन अब यहाँ पे क्या है अब मिजाइल चौक के गिरदा गिर्द दुकानें हैं मार्केट है, है मुख्तफ अशाई की यहाँ पे दुकानें हैं और यहाँ पे सरकारी तलीमी इदारा गवर्नमेंट हाई स्कूल है जो कौमी सतह के रहनुमाओं की कौमी की मादरे इल्मी है और मैंने भी यहीं से तालीम हासिल की है और प्राइवेट स्कूलों की अगर बात करें तो यहाँ पे शहर का मारूफ और कदीम सिटी पब्लिक स्कूल भी इसी मिजाइल चौक में है पहली वीडियो की तरह यहाँ पे भी हम खाने का जिक्र जरूर करेंगे जैसे हमने आपको बताया कि यहाँ से एक रोड डान को निकलता है जहाँ का सोहन हलवा आपको भी पसंद है मुझे भी बहुत ज्यादा पसंद है लेकिन परेशान नहीं हो हम यहाँ पे हाजी आबिद का सोन हलवा बहुत मशहूर है और बहुत जायकेदार है लेकिन मैं ये बात कहूँ कि जब आप वहाँ पे हलवा खाने के लिए जाएं तो अपने दोस्तों के लिए भी जरूर खरीदें कि यही यही मीठे तो दोस्ती को मीठा करते हैं अब यहाँ पे खाने की एक और बात भी करते हैं यहाँ पे एक मुख्तल चीज़ है रोटी आप तंदूर पर बनाते हैं रोटी आप तवे पर बनाते हैं लेकिन सर यहाँ पे तो भट्टी पर रोटी बनती है आधे कटे ड्रम लोहे के आधे कटे ड्रम की तरह एक भट्टी बनाई जाती है जिस पर बड़ी बारीक और खस्ता रोटियां बनाई जाती हैं और ये रोटियां सर ये सिर्फ कमर्शली ही दरिया ख़ान में नहीं बनती बल्कि ये तो दरिया ख़ान की पसंद है दरिया ख़ान की शादियों में और दावतों में इस रोटी को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है जाते जाते इस क्लिप के आखिर में यह भी बताएं कि इस मिजाइल चौक में अगर आप आए तो अब्दुलरहमान सिंधी के बहुत बेहतरीन कबाब और टिक्के ज़रूर खाएंगे जो यहाँ पे चटूरे लोगों का शाम को रश बना देते हैं मिज़ाइल चौक में हमने कदीम हाई स्कूल का सरकारी हाई स्कूल का जिक्र किया तो इसी मिजाइल चौक पर आज मिलने वाले पुराने भक्कर रोड पर 10 से ज्यादा तलीमी इदारे हैं इन तली इदारों को इस रोड से क्या मसाइल हैं इस रोड पे चलती ट्रैफिक से या दीकर क्या मसाइल हैं हम वका से जानेंगे वका दरिया खान में न्यूज़ वन के कॉरस्पॉडेंट हैं बहुत शुक्रिया वकास ने हमारे नाजर के लिए वक्त निकाला हमें बताइएगा कि इस रोड पर जैसे मैंने कहा कि दस से ज्यादा प्राइवेट तली प्राइवेट स्कूल हैं उस स्कूल को रोड से क्या मसाइल हैं बहुत मेहरबानी सीम साहब देखिये यहाँ पर तीन किस्म के जो मसाइल हैं और वो जो मसाइल फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि ये जो जो रोड है इसकी कुशादगी है वो पैंतीस से चालीस फीट है बिल्कुल लेकिन यहाँ पर सड़क के दोनों तरफ जो है सड़क के दाई तरफ भी और बाई तरफ भी दो दो से तीन तीन फुट जो है वो मिट्टी और रेत है और कहीं कहीं तो ये दस दस फीट तक यहाँ पहुंची है और आप देखिए जब दस दस फीट मिट्टी होगी तो टोटल रोड कहीं कहीं तो

तो तकरीबन 200 से ढाई मीटर का जो, आ, तो जो एरिया है वहां पर जो एरिया, है जो एरिया, वहाँ पर दो दो तीन तीन फुट पानी खड़ा रहता है और ये पानी जो है ये दो दो तीन तीन दिन तक खड़ा रहता है यहाँ पर ट्रैफिक की मसाइल है। है। होते हैं जो पैदल चलने वाले हैं उन्हें मसाइल होता है जो नमाजी है वो गलियों से निकलते हैं कहीं से सड़क साइड साइड से होते हैं नजीरे में पहुंचते हैं पानी खराब हो गए तो नमाज का मसला बनेगा तो इसी तरह यहाँ पर ये ये दो हो गए एक जो तीसरा मसला है ये अब शुरू होने वाला है तो यहाँ पर जो की जो होती है, ये बड़ी हैं वो है बात आपने यहाँ पर देखिए सुबह से शुरू हो जाती है अब सुबह स्कूल का टाइम होता है हजारों के तादाद में यहाँ पे स्टूडेंट है जैसे आपने क्या यहाँ पे मिडल भी है तो सुबह बच्चों का टाइम होता है रश होता है देखें हजारों की तादाद में जब बच्चे निकलते हैं एकदम उधर से गन्ने की लोडेड ट्रालियां आ जाती है तो वो बहुत बड़ा मसला स्कुर्ण बनता है भी और छुट्टी के वक्त भी रहा। और जो छुट्टी का वक्त है उस टाइम छुट्टी होती है हर स्कूल की कितनी छुट्टी होती है तो हाई स्कूल कितनी तादाद है बाकी प्राइवेट स्कूलों की कितनी तादाद है तो यहाँ पर गन्ने की लोडे जो ट्राली है वो आ जाती है जिससे वो हादसा का सबक बन लेती है अच्छा इंतजामिया को चाहिए कि कम अज कम फर्स्ट टाइम में घंटा एक उसके अलावा जो छुट्टी का टाइम है खूस इन दो टाइमों में ए, जो है इन्हें पीछे रोक लिया जाए तो मैनेज कर लिया जाए मैनेज कर लिया जाए तो मेरे ख्याल से काफी हद तक से हम बस हम इंतजामिया से गुजारिश करता है कि सड़क किसी की भी देखभाल में आती हो किसी की भी मतलब उसमें आती हो लेकिन बल्दिया के लोग हैं उन्हें चाहिए मट्टी हटा ली ताकि उस के हटाने से रही है ताकि यहाँ पे इशू है प्रॉब्लम है वो ये है की जो स्ट्रीट लाइट है वो काफी बेहतर है लेकिन जो डेरा रोड की स्ट्रीट लाइट है ये रोड जो

मरहूम अब्दुल हफीज वीता एक बाजू से महरूम थे लेकिन यहीं असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर के साथ ही एक छोटा सा खोखा लगा के एक बाज़ू से महरूम होने के बावजूद कपड़े इसी करके एक हाथ से और दांतों की मदद से स्त्री को उठाकर कपड़ों को सीधा करके कपड़े इसी कर किया करते थे और माशरे पर बोझ बनने की बजाय मरहूम हफीज वीता ने यहाँ पर एक अखबार लाइब्रेरी बनाकर मुख्तफ अखबार आ, लोगों को फराहम करके लोगों को का, लोगों के लोगों को लोगों के लिए मरहूम लोग मिजाइल चौक में, में कब्रिस्तान शहीदा है और इसी मिजाइल चौक के साथ कभी कोखा मार्केट हुआ करती थी हमारे साथ फकर से स्टार एशिया राना अमजद बोबी हैं उनसे हम जानेंगे कि क्या कहानी रही क्या स्टोरी है इस कब्रिस्तान शहीदा की अमजद बोबी बहुत शुक्रिया आपने हमारे नाजर के लिए वक्त दिया हमारे नाजरन को बताइएगा कि ये जो आपके पीछे एक चार दीवार है और कुछ कब्रें हैं इन कब्रों की क्या कहानी है जी ये उन्नीस सौ सत्तर का वाक़ है तकरीबन और यहाँ पर जो इस वक्त थाना के साथ दुकानें तामीर हैं यहाँ पर एक पेट्रोल पंप हुआ करता था जिसमें डीज़ल पेट्रोल डलवाती गाड़ी में आग लगी और मुसाफिर गाड़ी में सवार तमाम मुसाफिर जो है वो जलकर भस्म हो गए थे ये उन्हीं लोगों का कब्रिस्तान है यहाँ पर इसकी चारदीवारी भी कर दी गई और इस कब्रिस्तान को शहीदों का कब्रिस्तान कहा जाता है अरसा कबल यहाँ पर इसी से मुल्का यहाँ पर खोखा बानों की मार्केट थी जाहिर है कि कानून का एहतराम सब पर लाजिम है जब तजावजात के हवाले से सर्च ऑपरेशन किया गया तो ये खुका मार्केट भी जो है उसकी जद में आई और इसको यहाँ से इंतज़ामिया ने हटवा दिया जिसकी वजह से कई अफराज जो है वो बेरोजगार हुए जो कि आज तक रोजगार के हवाले से संभल नहीं पाए हैं और इसी खाली जगह पर फिर टीम होप की जानब से शजरकारी करवाई गई और यहीं पर मेजाइल चौंक है इसके साथ ही तकरीबन अड़सठ साठ साल से जायद खान खुदा बख्श गर्ल्स प्राइमरी स्कूल है जो काम कर रहा है जो कि अब तक सरकारी अमारत से महरूम है हमारी इलेक्टेड नुमाइंद से भी ये गुजारिश है कि वो इस स्कूल की जानब नज़रसानी करे और इसको अपग्रेड करवाते हुए इसको सरकारी अमारत भी मुहैया करवाए ताकि जो तलबात हसूल इलम के लिए यहाँ पर आते हैं उनको बेहतर तरीके से जो है वो तालीम मिल सके वीडियो के आखिर में हम जानेंगे कि इस मिजाइल चौक कब कब कौन कौन से नाम रखे गए हमारे साथ वजील्ला खान न्याजी हैं नाइनटी टू न्यूज़ से भक्कर से नाइनटी टू न्यूज़ के कॉरस्पांडेंट हैं उनसे हम जानेंगे कि मिज़ाइल चौक के कब कब और क्या क्या नाम रखे गए वजील्ला खान बहुत शुक्रिया आ, हमारे नाज्रीन को बताइएगा कि ये मिज़ाइल चौक है जो शहर का कभी मर्जी चौक था इसके क्या क्या नाम रखे गए कब कब नाम रखे गए और इन नामों की अहमियत क्या रही और कौन सा नाम किस कदर मरूफ या मकबूल रहा बहुत शुक्रिया सलीम भाई आपने जो ये सिलसिला शुरू किया है बहुत ही खूबसूरत सिलसिला है चौक चौराहों को मुतारफ करवाने का ये जो मजाइल चौक है ये बहुत ही टर्निंग पॉइंट रहा है दरिया ख़ान का इसको बखर चौक जो है कहते थे बखर मोड़ कहते थे उसकी वजह ये थी कि कदीमी जो रोड था वो ये पुराना रोड था जिसको आप पुराना बखर रोड कहते हैं उसके बाद क्लूरको रोड बना तो तमाम जो ट्रैफिक है वहाँ पर मुंतकिल हो गई उससे कबल जो है मुल्तान और कुल कोकोट और मियामाली से जो ट्रैफिक आती थी वो यहीं आकर जो है वह सवारियाँ उतारते और चढ़ाते थे जिसकी वजह से इसको बखर मोड़ का नाम कहते थे और ये जो रोड था ये अब पुराना बखर रोड कहलाता है इससे कबल जो है ये मेन रोड हुआ करता था वक्त के साथ इसका नाम बदला यहाँ पर जो है मलक नासिर जोिया होते थे वो यहाँ पर जो रैलियाँ का इनका करते थे रबी रबल के हवाले से तो उस हवाले से इस जो चौक का नाम था वो बाद में मदीना चौक पड़ गया काफ़ी अर्सा तक मदीना चौक के नाम से ये जो है मजूम रहा उसके बाद वक्त के साथ साथ जो है जो पाकिस्तान में तकबीर में तकबीर के हवाले से नाम एटमी धमाकों के वक्त एटमी धमाकों के हवाले से तमाम पाकिस्तान के चौक चौराहों के जो तकरीबन नाम है वो यम तकबीर के हवाले से रखे गए तो यहाँ पर जो मदीना चौक है उसका नाम भी योम तकबीर रखा गया फिर उसके बाद जो है गौरी मजाइल का तजर्बा हुआ तो उसके बाद यहाँ पर जो हमारे एक तनवीर मुगल साहब हैं उनकी जानब से एक मॉडल नष्ट किया गया यहाँ पर और उसकी वजह से जो लोग हैं इसको मज़ाइल चौक के नाम से याद करने लगे और काफ़ी अर्सा तक जो है वो मजाइल चौक ही रहा उसके बाद जो है वक्त गुजरा और अब्दुलमनान साहब जो असटेंट कमिश्नर हैं दरिये ख़ान के थे उन्होंने चौक चौराहों की जो ताज़ीन और आरइश का सिलसिला था वो शुरू किया तो वो जो पुराना मजाइल का मॉडल था वो यहाँ से उतार लिया गया एक और मॉडल नष्ट किया गया और उसकी जगह वो भी जो है तनवीर मुग़ल की जानब से यहाँ पर जो है नष्ट किया गया है और ये जो मॉडल है ये भी जो है ना उसी गौरी मजाइल ही की एक शकल है लेकिन उससे छोटा है लेकिन उस अभी तक इसका नाम जो है वही मजाइल चौक ही आ रहा है और तकरीबन जो है तमाम लोग इसको इसी नाम से जानते हैं ये टर्निंग पॉइंट था लेकिन क्योंकि गलूरकोट रोड बना तो यहाँ पर जो ट्रैफिक है वो कुछ कम हो गई और ये सिर्फ इलाकई मोड़ होने की वजह से इलाके कुछ लोगों को होने की वजह से गैर अहम ज़रूर हो गया लेकिन अब भी जो है मेन अहमियत रखता है शहर में अच्छा वजी खान ये बताइए कि आपने अपनी गुफ्तू के शुरू में बताया था कि यह मर्की रोड था और ये शायद उस वक्त शहर का पहला रोड था ये रोड कहाँ से गुज़रा करता था आज का जो फारा चौक है वहाँ से गुजरता था या इसकी जो टर्निंग थी वो कहीं और किसी जगह से थी ये जो मियाँ वाली को रोड जाता था ये यहाँ से जो कलमा चौक है आप वहाँ से फवारा चौक जो पुरानी फाटक है वहाँ से नहीं गुज़रता था बल्कि ये जो जनूब से मनान पार्क के जनूब से रेलवे क्रॉसिंग क्रॉस करता था सीधा जो है जो है दुल्ले वाला रोड पे जो है ये मियाँ वाली की तरफ जाता था बहुत शुक्रिया वजील्ला खान से हमने जाना कि ये जगह ये मिज़ाइल चौक कितनी कितनी मारूफ रही कब कब किस किस नामों से जानी जाती रही वजील्ला खान ने हमें बताया कि इस जगह के मुख्तलिफ़ नाम रखे गए मुख्तलिफ़ हवालों से इस जगह को नाम दिया गया लेकिन दो नाम जो इसका पहला नाम था बक्कर मोड़ वही सबसे ज़्यादा मरूफ़ हुआ और अब जो आखिरी नाम है मिज़ाइल चौक यही नाम सबसे ज़्यादा मरूफ रहा है मिजाइल चौक की इस वीडियो के साथ हम इजाजत चाहेंगे अगली किसी वीडियो में शहर के किसी और मरूफ चौक चौराहे के साथ एक दूसरी सेलिब्रिटी के साथ एक जानने वाली शख्सियत के साथ हाजिर होंगे और आपको मालूम फराम करेंगे बहुत शुक्रिया असल